हेलो एवरीवन, वेलकम टू ट्यूटर मेंटर। बहुत समय बाद वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन यानी WHO ने एक अलर्ट इशू किया है 4 कफ सिरप्स के प्रति, जो कि इंडिया में बनाया गया है। CDSCO यानी सेंट्रल ड्रग्स स्टैंडर्ड कंट्रोल ने ड्रग्स के लिए एक प्रोब लॉन्च किया है, जो कि एक्यूट किडनी इंजरीज में लिंक्ड है और द गैम्बिया के चिल्ड्रंस के बीच 66 टेस्ट भी हो चुके हैं। अब हमने बात करी 4 कफ सिरप्स के प्रति इशू आया है, तो वो 4 कफ सिरप्स क्या है जानते हैं। तो 4 कफ सिरप्स का नाम है प्रोमेथाजाइन ओरल सोल्यूशन, कोफेक्सामेलिन बेबी कफ सिरप, मैकॉफ बेबी कफ सिरप और द मैग्रिप एंड कोल्ड सिरप, जो कि मैडन फार्मास्यूटिकल लिमिटेड हरियाणा में मैन्युफैक्चर किया गया है। तो टेस्टिंग्स में वो फेल हो गए हैं जब उन्हें अनएक्सेप्टेबल अमाउंट में डाइथिलीन ग्लाइकोल और इथिलीन ग्लाइकोल मिला कंटेमिनेंट्स के हिसाब से। अभी तक मैन्युफैक्चरर्स ने प्रोडक्ट की सेफ्टी और क्वालिटी के लिए WHO को कोई भी गारंटी नहीं दिया है। ये 4 प्रोडक्ट को द गैम्बिया में आइडेंटिफाई किया गया है, लेकिन ये इनफॉर्मल मार्केट्स, अदर कंट्रीज और रीजन्स में भी डिस्ट्रीब्यूट हो चुका है। तो ये डाइथिलीन ग्लाइकोल होता क्या है और क्यों ये इतना डेंजरस है? WHO ने कहा है कि ये डाइथिलीन ग्लाइकोल और इथिलीन ग्लाइकोल ह्यूमंस के लिए बहुत ही टॉक्सिक और फैटल साबित हुआ है जब इसे कंज्यूम किया गया। ये किडनी और न्यूरोलॉजिकल टॉक्सिसिटी भी कॉज करता है और मास पॉइजनिंग में सेवरल केसेस में ये एसोसिएटेड है जब ड्रग्स के थ्रू इसे कंज्यूम किया गया। नेशनल सेंटर फॉर बायोटेक्नोलॉजिकल इंफॉर्मेशन के अंडर नेशनल लाइब्रेरी ऑफ मेडिसिन में ये केमिकल्स एंटी फ्रीज, ब्रेक फ्लूइड्स, कॉस्मेटिक्स और लुब्रिकेंट्स में यूज़ होते हैं और इनमें रेनल इनसफिशिएंसी का होना कॉमन है और इसमें एक इंसान कोमा में जा सकता है या फिर उसका डेथ भी हो जा सकता है। इस केमिकल्स का टेस्ट मीठा है और ये वाटर इंसोल्यूबल भी है। इस केमिकल का टॉक्सिक इफेक्ट एब्डोमिनल पेन है, वॉमिटिंग, डायरिया, इनएबिलिटी टू पास यूरिन, हेडेक, अल्टर्ड मेंटल स्टेट और एक्यूट किडनी इंजरी भी हो सकता है। WHO ने अलर्ट होकर ये ऑर्डर दिया है कि इस प्रोडक्ट के सारे बैचेस को अनसेफ कंसिडर किया जाएगा जब तक ये रेलेवेंट नेशनल रेगुलेटरी अथॉरिटी में एनालाइज नहीं कर दिया जाता और उनके रेस्पेक्टिव कंट्रीज़ में ये सबस्टैंडर्ड प्रोडक्ट को डिस्कवर किया गया तो इमीडिएटली WHO को नोटिफाई किया जाएगा। इंडिया के CDSCO ने इस मैटर पर अपना कंसर्न रखा है और इस कोल्ड और कफ सिरप्स पर पूरी इन्वेस्टिगेशन करने की ऑर्डर दिए हैं। सो थैंक यू एंड स्टे ट्यून फॉर मोर इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़।